Hey guys, what's up? So yeah, so continuation to the the earlier video when we talked about the data strategy. Now we will solve some questions from CAT 2017, the actual data questions. All right, so let's get started. Okay, so this is the first question. This is basically an odd man out, or you can call it as odd one out. So that's the odd one out that's for you. Now, what I want you guys to do is pause the video. Ek bar pura question na padh lo. पूरा क्वेश्चन पढ़ने के बाद यू डिसाइड कि आंसर क्या होगा, क्या होगा इसमें ऑड वन आउट, एंड देन वी कैन डिसाइड यू नो द क्वेश्चंस रादर द आंसर. ओके ओके, अब इसमें करना क्या है बेसिकली, जब भी ऐसे क्वेश्चंस आएंगे यू कैन नॉट डायरेक्टली स्टार्ट रीडिंग इट. इसे कुछ शॉर्टकट्स होते हैं, जैसे मैंने वर्कशॉप में कराए थे पूना में, इफ यू आर देयर यू कैन ज्वाइन इन. तो बेसिकली आपको यहाँ पे करना है कि देयर इज वन यू नो मेथड दैट्स कॉल्ड एज डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन. ओके, so demonstrative pronoun is something which is really important as far as your CAT verbal is concerned. I can tell you around about 80 to 90% of your questions, like parajumble and all that, even including RC, can be solved with the demonstrative pronoun. Okay, now it's not exactly a demonstrative pronoun, but again, like these, those, all these things, they will become, and for that matter even they, you can conclude it as a demonstrative pronoun. So if you look at yahan pe jo diya hai, so this sentence here talks about they, okay, then it talks about they again, and then it talks about sometimes. Simple si baat hai. Now as far as odd one out is concerned, what you need to understand, you need to understand the flow, right? Ek flow pata hona chahiye, barabar. Flow samajhne ke baad you need to arrange them in the order. To agar arrange karna hai to bhai sabse pehle hame kya chahiye, hame opening chahiye. To hum dhoondenge bhai opening statement kaun sa hua yahan pe. तो जाहिर सी बात है, जब मैं ओपनिंग स्टेटमेंट की बात करता हूं, कोई भी ओपनिंग स्टेटमेंट डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन से नहीं आता. ओके, तो ये जो भी सेंटेंसेस है, सो दिस इज आउट एंड दिस इज आउट. ओके, नाउ यू हैव नंबर 5 एंड यू हैव नंबर 1. इन दोनों में से आपको देखना है कि आपका ओपनिंग स्टेटमेंट क्या होगा. ठीक है, तो फिर इफ यू रीड दिस नंबर 1. People who study children's language spend a lot of time watching how babies react to the speech they hear around them. Okay, fair enough. You would never notice them. I'm reading the last one. You would never notice them if you were just sitting with the child, but by watching a recording over and over, you can spot them. ठीक है. So यहाँ पे basically क्या हो रहा है यार? यहाँ पे जो आपका जो first one है, so the first one and the fifth one, they are in sync. Sync मतलब वो एक दूसरे के साथ जा रहे हैं. Now you go back and check second se leke third and fourth. They make films of adults and babies interacting and examine them very carefully. Okay, तो यहाँ पे भी क्या बात हो रही है? यहाँ पे अगर आप देखोगे, यहाँ पे बात हो रही है films of adults and babies interacting. Again, यहाँ पे I'm talking about the movement of baby, जैसे आपने यहाँ पे पहली बात करी थी, language spend a lot of time watching how babies react. तो यहाँ पे भी वही same point एक continue होता है. Then comes they believe that babies begin to react to language from the very moment they are born. ठीक है, नाउ यहाँ पे आपने देखना है कि थर्ड इज ओके, लेट्स गो टू द फोर्थ वन. समटाइम्स द साइन आर वेरी सटल. तो अगेन यहाँ पे आप एक मूवमेंट की बात कर रहे हो, यू टॉकिंग अबाउट मूवमेंट आउट हियर, बेबी मूवमेंट, यू टॉकिंग अबाउट द यू नो द साइंस आउट हियर. तो अगेन ये भी समवेयर ये भी कनेक्टेड है. फेयर इनफ, ये ऑलरेडी कनेक्टेड है, एंड देन फर्स्ट विल बी द ओपनिंग सेंटेंस बिकॉज दैट टॉक्स अबाउट. सो आई विल नॉट गेट इन डिटेल कि यार अभी पहला ओपनिंग स्टेटमेंट वगैरह कैसे बना, हम उसमें नहीं चलेंगे, बिकॉज दैट्स अ डिफरेंट बॉल गेम ऑलटुगेदर. बट जहां तक ओपनिंग का सवाल है, कि ठीक है, ये ओपनिंग हो सकता है क्योंकि यहाँ पे एक मेन आइडिया आके रुकता है, बिकॉज यहाँ पे टॉपिक का इंट्रोडक्शन होता है, दैट इज हाउ बेबीज रिएक्ट. तो ये जो है आपका, ये आपका मेन चीज है, हाउ बेबीज रिएक्ट. तो अगर आप देखोगे नंबर 1, नंबर 2, नंबर 4, नंबर 5, ये चारों के चारों एक दूसरे के साथ सिंक में है, मतलब एक दूसरे के साथ कनेक्टेड है, क्योंकि पहला भी बेबी के मूवमेंट के बारे में बात करता है, दूसरा भी बात करता है, फोर्थ भी बात करता है, फिफ्थ भी बात करता है. थर्ड वाला जो है, दे बिलीव दैट बेबीज बिगिन टू रिएक्ट टू लैंग्वेज फ्रॉम द वेरी मोमेंट दे आर बॉर्न. नाउ ये जो वाला है, राइट, दिस इज व्हाट दे बिलीव. ठीक है, बट यहाँ पे कहीं पे भी बेबी के मूवमेंट के बारे में बात नहीं हुआ है, यहाँ पे कहीं पे भी बात कोई साइंस के बारे में नहीं हुआ है. तो ये उनका मानना है, ये मानते हैं. बट अगर आप देखोगे नंबर 4, नंबर 5, नंबर 2 एंड नंबर 1 फॉर दैट मैटर, all these explicitly talks about baby movements, and that is the reason your answer will be 3. So your odd one out is the 3 one. It's a very simple thing. आपको basically करना है क्या? आपको देखना है कि okay,
व्हाट इज द मेन सब्जेक्ट, कि यार सब्जेक्ट क्या है, किसके बारे में बात हो रही है, सिंपल सी बात है। और आपको ये देखना है कि ठीक है दो चीजें हैं यहाँ पे, एक तो आप पहले सब्जेक्ट को फाइंड आउट करो, फिर आप एक काम करो जो भी सेंटेंसेस सब्जेक्ट के साथ जाते हैं उनको साइड में करो, उनको साइड में करने के बाद जो भी सिंक नहीं है या जो भी उसके साथ नहीं जाता है वो आपका आंसर बन गया, सिंपल सी बात है। तो इधर इधर यू ट्राई अंडरस्टैंड विच वन इज इन द सिंक, और जो सिंक नहीं होता है जो नहीं जाता है, गेटिंग माय पॉइंट, सिंपल सी बात है। तो यहाँ पे जो आपका होगा थर्ड वन, दे बिलीव दैट बेबीज बिगिन टू रिएक्ट टू लैंग्वेज फ्रॉम द वेरी मोमेंट दे आर बॉर्न, ये इनका मानना है या ये इनका अजम्पशन है, इनका बिलीफ है, दैट इज द रीजन हम यहाँ पे इन सब चीजों की बात नहीं कर सकते, इसलिए ऑड वन आउट है। मैं आपको और एक क्लू देता हूँ ऑड वन आउट का, देयर इज समथिंग कॉल्ड एज, अभी उसका कोई नाम नहीं है एज सच, बट यू कैन चेक, ओके उसका कुछ नाम नहीं है एज सच बट यू कैन चेक स्टिल। अगर मैं नंबर वन, नंबर टू, नंबर फोर, नंबर फाइव, अगर मैं इनको एक साथ लिखता हूं राइट, तो इसका जो मीनिंग है पूरे पैराग्राफ का जो मीनिंग है वो मीनिंग चेंज नहीं होगा, क्योंकि अगर मैं थर्ड पॉइंट को यहां से निकाल दूं तो भी वन टू फोर फाइव का मीनिंग चेंज नहीं होगा। इन चारों पॉइंट्स को, चारों सेंटेंस को क्लब करके आप एक मीनिंगफुल पैराग्राफ बना सकते हो जहां पे जो फ्लो है वो इंटैक्ट रहेगा, इंटैक्ट मतलब वो सेम रहेगा, अंडरस्टूड। तो ये थर्ड पॉइंट हो गया समझने के लिए कि हम ऑड वन आउट कैसे फाइंड आउट करेंगे, फिर ना। तो जैसे मैंने कहा था यार इजी होता है, इसमें कोई तोफ नहीं होता, एज फार एज वर्बल एबिलिटी का सेक्शन इज कंसर्न कैट का, थोड़ा सा टाइम अगर आप दे सकते हो तो आप टिट्टा आराम से निकाल सकते हो और बैठे बैठे आपके मार्क्स बन जाएंगे, फेयर इनफ। आई होप यू लाइक दिस क्वेश्चन, मैं ऐसे और कुछ क्वेश्चंस कराऊंगा, हम 2017 का पेपर करेंगे। ट्यून टू माय चैनल, सब्सक्राइब टू माय चैनल, ताकि ऐसे क्वेश्चंस आप करें और मेरे साथ प्रैक्टिस करें। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम गाइस, गुड लक।